Good morning to all of you. Welcome to English class. Now it's reading time. Open your English book. Fun with Phonics. Page number 34. Double middle sound. Mention today's date here. Students, today we will do reading of double E sound and double O sound जो मिडल में आते हैं. बेटा आपको याद है जब हम सिंगल ई की रीडिंग करते हैं तो सिंगल ई की साउंड क्या होती है? सिंगल ई की साउंड होती है ए, जैसे पेट, वेट. अब हम रीड करने जा रहे हैं डबल ई साउंड. डबल ई की साउंड क्या होती है? डबल ई की साउंड होती है ई. डबल ई की साउंड ई. लेट्स स्टार्ट द रीडिंग. S double E D सीड. सीड यानी बीज. जब हम प्लांट्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल कुछ भी ग्रो करते हैं तो हम मिट्टी में सीड्स डालते हैं. आपके फ्रूट में भी सीड्स होते हैं. आपने कभी नोटिस किया है? जैसे एप्पल, ऑरेंज, मैंगो, इन सब में सीड्स होते हैं. PEEL पील. पील क्या होता है? छिलका उतारना. हम किसी भी फ्रूट या वेजिटेबल का छिलका पील करते हैं. JEEP जीप. 4 व्हीलर्स जो ऊपर से ओपन होता है उसे हम बोलते हैं JEEP जीप. DEEP डीप. डीप मीन्स गहरा. जैसे हम बात करते हैं कि ये पानी कितना गहरा है. KEEP कीप. कीप मीन्स रखना. किसी चीज को अच्छे से रखना उसे कीप कहते हैं. डबल ओ साउंड. आपको याद है सिंगल ओ की साउंड? सिंगल ओ की साउंड होती है ओ, जैसे हॉट, बॉक्स. अब डबल ओ की साउंड. डबल ओ की साउंड होती है ऊ. डबल ओ की साउंड ऊ. POOL पूल. पूल जिसमें हम स्विमिंग करते हैं. FOOL फूल. फूल मीन्स मूर्ख. ROOT रूट. प्लांट्स का वो पार्ट जो हमें दिखाई नहीं देता, जो मिट्टी के अंदर होता है, यानी उसकी जड़ें, उसको बोलते हैं ROOT रूट. COOL कूल. कूल मीन्स ठंडा. TOOL टूल. टूल मीन औजार. हम कोई भी चीज रिपेयर करते हैं या नई चीज बनाते हैं तो उसमें हम औजार यूज करते हैं. लेट्स डू द एक्सरसाइज. रिकॉग्नाइज द पिक्चर एंड फिल इन द ब्लैंक्स. पिक्चर को देखकर पहचानो और ब्लैंक्स फिल करो. S-D. अब देखो हमने अभी अभी रीड किया SEED सीड. हम क्या फिल करेंगे? डबल E SEED सीड. T-L. हमने अभी अभी रीड किया TOOL टूल. क्या फिल करेंगे? डबल O TOOL टूल. P-L. पील मीन्स छिलका. इसमें फिल करेंगे पील. PEEL पील. R-T. ROOT रूट. ये क्या है? पेड़ की जड़. ROOT रूट. Complete this page. Goodbye.